सो ये देखो क्या चीज़ है ये, आपको क्या लग रहा है? ये कोई सूटकेस है? नहीं, ये एक बर्तन धोने की मशीन है जो कि हम रोज अपने घर में बर्तन घिस घिस के धोते हैं, या अगर मेड छुट्टी कर जाए तो क्या करते हैं हम उसके बाद जगह जगह ढूंढते हैं, यार कोई तो आके हमारे घर के बर्तन कर दे। लेकिन अगर आपके पास एक डिश वॉशर है ना, तो आप अपने घर के बर्तनों को इजीली वॉश कर सकते हैं और आपको टेंशन फ्री चमकते हुए बर्तन इसके अंदर मिल जाएंगे। अगर आप एक छोटी फैमिली के लिए देखना चाह रहे हैं डिश वॉशर, तो आप ये वोल्टास का बेको डिश वॉशर है, ये आप ले सकते हैं। इसमें आपको चमकते हुए निखरते हुए बर्तन मिलेंगे, वो भी गर्म पानी से धुलकर। और अगर आप एक बड़ा डिश वॉशर देख रहे हैं, आपको लगता है आपकी फैमिली बड़ी है, तो आपको उसके लिए बर्तन धोने की बड़ी वाली मशीन लेनी चाहिए। ऐसी और वीडियोस देखने के लिए हमें यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें एंड इंस्टाग्राम फेसबुक पर फॉलो करें।